मैं आज आपको बताऊंगा कि आप अपना डैम्स और रिंगटोन कैसे चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आपको डैम चेंज कर रहे हैं ब्लू कलर का, तो सबसे पहले आप डैम्स में जाइए। फिर आपको जाने के बाद ये ऐसे आएगा। यहाँ पे आपको जो डैम अच्छा लगता है वो डाउनलोड कीजिए। यहाँ से जो ये आदमी बना हुआ है मैन, इस पर क्लिक कीजिए तो ये आपको डाउनलोड करे हुए मिल जाएंगे। फिर आप डैंस में जाइए, आपको जो अच्छा लगता है। मेरे को ये अच्छा लग रहा तो मैं ये करूँगा। अप्लाई हो गया है। फिर दोस्तों और आपको रिंगटोन कैसे चेंज करने है, आपको फिर से डैम्स में जाइए अपने फ़ोन के, और यहाँ पे वॉलपेपर्स भी हैं। आप वॉलपेपर चूज़ कर सकते हैं, कंपनी के ऑफलाइन है। कोई रिंगटोन्स भी जो आपके मोबाइल में होगी वो होगी। आप इसको बस अप्लाई पे क्लिक कर दीजिए और आपको हो जाएगा। जैसे कि आपको मेरा का है तो मैं इस पर अप्लाई पे क्लिक करूँगा। आप एक बार अप्लाई पे आपको रिंगटोन नोटिफिकेशन अलार्म। रिंगटोन का मतलब ये होगा कि आप अपने जो फ़ोन के रिंगटोन के उसमें बजेगा, आपको मैसेज आएगा तो ये बजेगा। अलार्म भी हो सकता है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड कमेंट।